हाय फ्रेंड, मेरे इस चैनल रॉक्स एंड इट्स में आप सभी का स्वागत है। आज हम हिंदी वर्णमाला के फिनिक्स साउंड कुछ लेके आए। जैसे मैंने इंग्लिश की आपके फिनिक्स साउंड बताए थे और जिसकी मैंने वीडियो भी बनाई थी, और अगर आपने नहीं देखी हो तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। ऐसे ही हिंदी की भी अपनी साउंड्स होती है, तो वो हम आपको अभी इंट्रोड्यूस करेंगे। लेट्स स्टार्ट दोस्तों। बोलो। का की साउंड होती है के, हा की साउंड होती है के एच, ये दोनों सेम है। और जो हम दिखा रहे हैं वो कोई कोई अक्षर सेम से भी हो सकते हैं। गा की साउंड होती है जी, घा की साउंड होती है जी एच, रा की कोई साउंड नहीं होती। चा की साउंड होती है सी एच और छा की होती है सी डबल एच, जा की जे, झा की जे एच, इस क्या बोलते हैं इसको, अड़ा की कोई साउंड नहीं होती। जैसे फ्रेंड्स मैंने आपको अल्फाबेट्स में बताया था, टी की साउंड ट होती है, ऐसे ट की साउंड हिंदी वर्णमाला में टी होती है। अब जैसे ठ की साउंड टी एच ठ होती है, ऐसे ही ड की साउंड ड होती है। ड़ की साउंड ढ डमरू होता है ना, जैसे ढमरू डी एच होती है, ऐसे ण की एन होती है। त की साउंड होती है टी, एग्जैक्टली टी। ट और त की दोनों की टी ही साउंड होती है, वो उसके वर्ड के अकॉर्डिंग बदलती रहती है। थ की होती है टी एच, द की होती है डी, ध की होती है डी एच एंड न की होती है एन, ये तो आपको पता ही होगा। प की होती है पी, प जैसे पैरट प। फ की साउंड होती है पी एच भी होती है और कहीं कहीं एफ भी होती है, तो दोनों ही ज्यादातर फ की साउंड होती है। ब की साउंड होती है बी, ऐसे ही भ की साउंड होती है बी एच। म की साउंड होती है मैंगो होता है ना, जैसे मैंगो म, ऐसे ही एम म से शुरू होती है। ऐसे ही य की साउंड होती है वाई, आर की साउंड होती है आर, ल की साउंड होती है एल और व की साउंड होती है वी, जैसे वैन होता है ना, VAN वैन, ऐसे ही वी। श की साउंड होती है SH, अगर किसी का नाम भी है जैसे शास्त्री तो वो SH से ही शुरू होता है, तो SH होती है। ऐसे ही श की साउंड होती है SH। मोस्टली इन दोनों की साउंड एक जैसी ही होती है। स की साउंड होती है S, ह की साउंड होती है H। श्रो की साउंड होती है के, इसमें साइलेंट होता है श्रो, KSH, जैसे क्षत्रिय होता है KSHATRIYA। त्र की साउंड होती है TR, जैसे ट्री ट्र। ज्ञ की साउंड होती है जैसे ज्ञान, GYAN। श्रो की साउंड होती है SHR। आई होप फ्रेंड्स जैसे आपको और मतलब अल्फाबेट्स की समझ आई, ऐसे ही आपको हिंदी वर्णमाला की भी फिनिक्स साउंड का ज्ञान मतलब नॉलेज हो गई होगी। एंड आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू सो मच।